मृत्युर कप सिरप एमपी पुलिस एक्शन बंधा हेले रंगनाथन। मध्य प्रदेश रे विषाक्त कप सिरप मामला रे बड़ कार्यानुष्ठान। कोल्ड ड्रिफ कप सिरप प्रस्तुत करुवा कंपनी श्रीशन फार्मार निर्देशक जी रंगनाथन को गिरफ्त करिछि मध्य प्रदेश पुलिस। बुधवार विलंबित राति तमिलनाडुर कांचीपुरम रे रंगनाथन को कंपनी उपरे चढ़ाऊ करथिला एसआईटी। कंपनी को सील करबा सह किछि गुरुत्वपूर्ण तथ्य हासिल करिछि। गुरुत्वपूर्ण दस्तावेज, औषधर नमूना, प्रोडक्शन रेकर्ड जबत होइछि। यह सहित चेन्नई बेंगलुरु जातीय राजपथ रे रंगनाथन का 2000 वर्ग फुट अपार्टमेंट भी सील करिछि एसआईटी। एसआईटी जो यहाँ से गई थी छिंदवाड़ा से, उसके द्वारा जो श्रीशान फार्मास्यूटिकल्स के जो मालिक हैं रंगराजन, उनको जो है लेट नाइट उनको जो है राउंड अप किया गया और उनकी अरेस्टिंग की गई है। प्रक्रिया है उसके आगे के उनका मेडिकल और बाकी की जो कार्रवाई है वो चेन्नई से करके उनको फिर यहाँ लाया जाएगा। मध्य प्रदेश रे निरीह शिशुंक मृत्युर कारण पलटिथिबा तमिलनाडुर जी रंगनाथन किए। तमिलनाडु फार्मास्यूटिकल्स रे 4 दशंधि धरी काम करिसेंती। 80 दशक रे प्रथम थर प्रोटीन न्यूट्रिशनल सिरप बाजार को छाड़ीथिले। प्रोटीन सिरप केवल गर्भवती महिलांक पई उद्दिष्ट थिला, तेबे लाइसेंस नथिबारु सिरप को बैन करा जायथिला। 1990 रे श्रीशन फार्मास्यूटिकल कंपनी रा प्रतिष्ठा होइथिला। 2011 रे कोल्ड ड्रिफ कप सिरप प्रस्तुत पई लाइसेंस मिलिथिला। गुरुत्वपूर्ण कथा हेउछि केवल रंगनाथन का गिरफ्तारी कौन यथेष्ट, कारण जो श्रीशान कंपनी रे एक कप सिरप प्रस्तुत हेउथिला सेठी कोनोसी नियम पालन करा जाउनथिला। 11 वर्ष धरी बेदड़क कप सिरप तैयारी चलिथिला, किंतु तमिलनाडु ड्रग्स कंट्रोल विभाग रा नजर एही कंपनी उपरे पड़ि नथिला। तेणु एठी प्रश्न उठुछि विभागीय अधिकारी एथि पई उत्तरदायी रहिबे कि? मध्य प्रदेश रा मोहन यादव सरकार फुल एक्शन मोड रे अछंती। छिंदवाड़ रे प्रतिटी घरु कप सिरप जबत करिबार अभियान आरंभ होइछि। अन्यान्य मेडिसिन रा भी जांच करा जाउछि। नियम पालन करू नथिले कड़ा एक्शन पाई निर्देश रहिछि। जहरीली दवाई के आधार पर जो बच्चों की दुखद मृत्यु हुई या वो बीमार हुए, इसके खिलाफ हमने तुरंत एसआईटी का गठन किया था। और आज मुझे जानकारी दी गई कि हमारी पुलिस ने न केवल तमिलनाडु के अंदर उस दवा निर्माता को पकड़ा है, दबोचा है, ये बात वो बताती है, जिसके कारण से हमारी सरकार इन कामों के कारण जानी जाती है। राजस्थान और मध्य प्रदेश रे विषाक्त कप सिरप रू शिशु मृत्यु मामला एवं सुप्रीम कोर्ट रे पहुंची। प्रधान विचारपति जस्टिस बीआर गवाई, जस्टिस उज्जवल फुयान और जस्टिस के विनोद चंद्रन का खंडपीठ ए जनस्वार्थ मामला को जरूरी बोली विवेचना करिसेंती। आईनजीवी विशाल तिवारी पक्षरु एही जनस्वार्थ मामला दायर करा जायछि, जहार परवर्ती सुनानी अक्टोबर 10 तारिख रे हेबो। ब्यूरो रिपोर्ट, कनक न्यूज।